कही पढ़ी समझी जाती है। उबैद आजम आजमी साहब दौरे हाजिर के वो शायर हैं, हमारे भतीजे इनके वालिद मोहतरम मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, लेकिन अल्लाह शाहिद है कि हिंदुस्तान नहीं कायनात में अगर 5 नौजवान ऐसे शायर कहे जाएं जो पहली सफ के हैं, फारगुल इस्लाह शायर हैं और जो बोलते हैं वो मोती है, तो उनमें से एक नाम उबैद आजम आजमी साहब का है। हम इन्हें उबैद आजम आजमी कहते हैं। एक गुजारिश है कि इतनी जोरदार तालियों से इस्तकबाल करिए कि पूरे मालवनी में ये बात हो जाए कि उबैद यार एकता मंच का मुशायरा और आप तमाम लोगों की शिरकत मतलब पेश करता हूँ। हर पे सवाल वास्ता बनता चला गया फिर यू हुआ कि रास्ता बनता चला गया। एक वाकया हुआ कि मोहब्बत हुई हमें, फिर वाकये से वाकया बनता चला गया। हुआ कि मोहब्बत हुई हमें, फिर वाकये से वाकया बनता चला गया। दिल में एक शौक का अरमान लिए फिरती है, दिल में नौजवानों की नजर है शेर कि दिल में एक शौक का अरमान लिए फिरती है, जिंदगी मौत का सामान लिए फिरता है। जिंदगी मौत का सामान लिए फिरती है और एक हथेली पे मोहब्बत ने मेरा दिल है रखा। एक हथेली पे मेरी जान लिए फिरती है। और जिंदगी तुझसे जुदा होके नहीं रह सकती। तू नहीं है तो तेरा ध्यान लिए फिरती है। और बंद दरवाजे जमाने ने किए थे जिस पर, सागर साहब ने सीरत के ताल्लुक से बहुत सारे शेर सुनाए, एक शेर भी उसमें सौंदर्य समाप्त फरमाइएगा कि बंद दरवाजे जमाने ने किए थे जिस पर हर जगह उसको तेरी शान लिए फिर इश्क के बाब में नुकसान लिया जाता है, जान दी जाती है एहसान लिया जाता है। और उसके फरमान पे सोचा नहीं करते है दिल, वो जो कह दे उसे बस मान लिया जाता है। और हम वो रुस्वाए जमाना हैं किसी भेस में हो, दूर ही से हमें पहचान लिया जाता है, और चंद शेर देख लें हुजूर के, कोई किसी हुनर से इसे लूटता गया और दिल के मामलात भी दिल्ली से कम नहीं, जो भी गया इधर से इसे लूटता गया। और शेर समाज फरमाइए हुजूर के, रात आज मेरा हाल तलब पूछ रही है। दो तीन शेर और समाज फरमा लेंगे। हो ना मायूस अगर कोस खड़े आते हैं, लाउड स्पीकर बहुत पहले बंद करवा दिया गया, आप बहुत हौसले के लोग हैं तो इसलिए आपको आजमाया भी जाएगा, जैसे सागर साहब कह रहे थे। हो ना मायूस अगर कोस खड़े आते हैं,
हो न मायूस अगर कोस करे आते हैं, बड़े लोगों पे मसाइब भी बड़े आते हैं। मजबूरी गई आपकी, मजबूरी गई अभी। हो न मायूस अगर कोस करे आते हैं, बड़े लोगों पे मसाइब भी बड़े आते हैं, और हट हमारी भी नहीं जाती है जाते जाते, हट हमारी भी नहीं जाती है जाते जाते, वो भी जब आते हैं एग्जिट पे अड़े आते हैं। और आप लोगों की शिरकत और तस्लीम साहब का ये मुशायरा शेर पेश करता हूँ हुजूर के। आप आए हैं तो कह सकते हैं कहने वाले, आप आए हैं तो कह सकते हैं कहने वाले, बड़े लोगों के यहाँ लोग बड़े आते हैं। आप आए हैं तो कह सकते हैं कहने वाले, बड़े लोगों के यहाँ लोग बड़े आते हैं। और एक दुबई आपकी नज़र करता हूँ कि कुछ जिंदगी का हुस्न निखर जाता है, कुछ जिंदगी का हुस्न निखर जाता है, इस दिल से बड़ा बोझ उतर जाता है। ऐ बेखुदी कुछ देर को आ जाया कर, आने से तेरे वक्त गुजर जाता है। आने से तेरे वक्त गुजर जाता है। और शेर और देख लें कि नई जमीन बनाने में वक्त लगता है, नई जमीन बनाने में वक्त लगता है, इस आसमान तक आने में वक्त लगता है, नई जमीन बनाने में वक्त लगता है, इस आसमान तक आने में वक्त लगता है। और अभी समेट ना खुद को तू है सदाए जुनू, किसी किसी को जगाने में वक्त लगता है। अभी समेट ना खुद को तू है सदाए जुनू, किसी किसी को जगाने में वक्त लगता है। और किसी किसी की पहुंच दिल तलक भी होती है, किसी किसी को भुलाने में वक्त लगता है। पहुंच दिल तलक भी होती है, किसी किसी को भुलाने में वक्त लगता है। और शेर सुनिएगा हुजूर के, बाहोश बहुत कम है नादान ज्यादा है, बाहोश बहुत कम है नादान ज्यादा है, दुनिया की तबाही के इम्कान ज्यादा है। बाहोश बहुत कम है नादान ज्यादा है, दुनिया की तबाही के इम्कान ज्यादा है। और दिल जोड़ने वाले भी मोहसिन है मेरे, लेकिन दिल तोड़ने वालों के एहसान ज्यादा है। दिल तोड़ने वालों के एहसान ज्यादा है। एक गजल पेश करके इजाजत चाहूंगा, आप लोगों का भी बहुत वक्त लिया। एक तालिब इल्म का तजुर्बा है जिसे मोहतरम ने तो कई बार सुनी है, आप लोग भी समाज फरमा लें। आप चाहूंगा कि ये गजल खास तौर पे आपसे सुने, क्योंकि आप उर्दू अदब में ये बड़ी अहम गजल मानी जाती है, और आप जैसे बावकार चौधरी के बीच में ये सुनाना भी हमारे लिए सआदत की बात है। एक बार जोरदार तालियों से चाहिए। मतलब पेश करता हूँ, रह गुजर चारा जू चारा गर, वक्त से पेशतर हो गए बेखबर, सुना है मुस्तकर अल अमा अल हजर, दर्द दिल को बढ़ाना बुरी बात है। पहला मिसरा हुजूर बड़ी मेहनत से पढ़ा, बड़ी मेहनत से कहा भी है, ऐसा सुना नहीं। रह गुजर चारा जू चारा गर, वक्त से पेशतर हो गए बेखबर, सुना है मुस्तकर अल अमा अल हजर, दर्द दिल को बढ़ाना बुरी बात है। आजमाइश की ख्वाहिश है तुझको अगर, आजमा तू जमाने को शामो सहर, ऐ मेरे हम सफर अहले दिल को मगर, इस कदर आजमाना बुरी बात है। रह गुजर चारा जू चारा गर, वक्त से पेशतर हो गए बेखबर, सुना है मुस्तकर अल अमा अल हजर, दर्द दिल को बढ़ाना बुरी बात है। आजमाइश की ख्वाहिश है तुझको अगर, आजमा तू जमाने को शामो सहर, ऐ मेरे हम सफर अहले दिल को मगर, इस कदर आजमाना बुरी बात है। मुस्तकिल नाज तेरा मुखिल, जस्तजू बदगुमा जिंदगी मुश्तइल, शौक की दास्तां दर्द पर मुश्तमिल, हर तमन्नाए दिल मुज़महिल। मुस्तकिल नाज तेरा मुखिल, जस्तजू बदगुमा जिंदगी मुश्तइल, शौक की दास्तां दर्द पर मुश्तमिल, हर तमन्नाए दिल मुज़महिल। हुस्न है मुनफसिल, खुद को रख मोतदिल, वो न जाए ये दिल मुनफइल, रौनक है आबो किला के हमसे भी मिल, बेसबब रूठ जाना बुरी बात।
سبب اٹھ جانا بری بات ہے اور شیر سماعت فرمائیے حضور کہ شاد و ناشاد بھی شاد و ناشاد بھی سید و سیاد بھی فخر اجداد بھی قیصر فرہاد بھی خانہ آباد بھی خانہ برباد بھی تیری چاہت میں ہم جیسے آزاد بھی شاد و ناشاد بھی سید و سیاد بھی فخر اجداد بھی قیصر فرہاد بھی خانہ آباد بھی خانہ برباد بھی تیری چاہت میں ہم جیسے آزاد بھی دے دیا کر وفاؤں کی کچھ داد بھی سن لیا کر کبھی دل کی فریاد بھی کر لیا کر گھڑی نو گھڑی یاد بھی اس طرح بھول جانا بری بات ہے اور آخری شعر تمامی معززین کی نظر کرتا ہوں آپ تمامی کی نظر شعر کے رزم بھی ہے ہمیں رزم بھی ہے ہمیں بزم بھی ہے ہمیں طلب بھی ہے ہمیں چشم بھی ہے ہمیں شوق بھی ہے ہمیں عزم بھی ہے ہمیں نثر بھی ہے ہمیں نظم بھی ہے رزم بھی ہے ہمیں بزم بھی ہے ہمیں قلب بھی ہے ہمیں چشم بھی ہے ہمیں شوق بھی ہے ہمیں عزم بھی ہے ہمیں نثر بھی ہے ہمیں نظم بھی ہے خاص بھی ہے ہمیں عام بھی ہے ہمیں صبح بھی ہے ہمیں شام بھی ہے ہمیں پھر گرفتار عالم بھی ہے ہمیں ہم سے آنکھیں چرانا بری بات ہے ہم سے آنکھیں چرانا بری بات ہے اور مقطع بڑے ادب سے آپ لوگوں سے مجھے پیش کرتا ہوں اے منتخب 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 صاحبان لقب مستحب مستحب خاص و عالی نسب بے ادب با ادب بے غضب با غضب سر بکف جاں بلب پوچھتے ہیں یہ سب منتخب منتخب صاحبان لقب مستحب مستحب خاص و عالی نسب بے ادب با ادب بے غضب با غضب سر بکف جاں بلب پوچھتے ہیں یہ سب غم ہے کیا روز و شب کیا ہے شوق و طلب کوئی روتا ہے کب بے سبب بے سبب گولیاں اپنے لب ہے عبید اعظم دل کے غم کو چھپانا بری بات ہے.